السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمده وصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حضرات آپ کے علم میں ہے کہ جس منتخب نصاب قرآنی کا یہاں سلسلے وار درس ہو رہا ہے اس میں اب ہم اعمال صالحہ کی بحث میں ہیں. ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ ہمارا منتخب نصاب کے جس کی جڑ اور بنیاد سورۃ العصر تھا اس میں چار لوازم نجات کا ذکر کیا گیا تھا، ایمان، عمل صالح، تواصب الحق اور تواصب الصبر. پہلے چار جامع اسباق ہمارے وہ تھے کہ جن میں انہی چاروں لوازم کا ذکر تھا. ہم نے خاصی تفصیل میں جا کر ان پر غور و فکر کیا. اس کے بعد حقیقت و ماہیت ایمان کے موضوع پر ایک گفتگو ہوئی تھی آپ حضرات سے. ایمان کسے کہتے ہیں، ایمان کی لغوی بحث کیا ہے، اصطلاحاً ایمان کسے کہتے ہیں، ایمان کے دو درجے کون سے ہیں، پھر ایمان اور عمل کا باہمی تعلق کیا ہے، ایمان اور جہاد کا باہمی تعلق کیا ہے، ایمان کا اصل حاصل کیا ہے، امن، داخلی چین اور سکون، اور اس کے بعد یہ کہ ایمان کو حاصل کرنے کے لیے کون سے ذرائع اختیار کیے جا سکتے ہیں. اب اعمال صالحہ کا یہاں سے جو تذکرہ شروع ہوا، سورۃ المؤمنون کی ابتدائی 11 آیات ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. اس سے پہلے کہ ان آیات پر ہم باقاعدہ اپنی گفتگو کا آغاز کریں، مناسب محسوس ہوتا ہے کہ پہلے ان آیات کا ہم رواں ترجمہ کر لیں. فرمایا قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے اہل ایمان، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ لوگ کہ جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرنے والے ہیں، والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ لوگ کہ جو لغو باتوں سے اعراض کرنے والے ہیں، والذین هم للزکاة فاعلون، اور وہ لوگ کہ جو زکوٰۃ پر عمل کرنے والے ہیں، والذین هم لفروجهم حافظون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین، سوائے اپنی بیویوں کے اور مل کے یمین کے، اپنی بادیوں کے، اس لیے کہ اس معاملے میں ان پر کوئی ملامت نہیں ہے. فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، تو جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کی قائم کی ہوئی ان حدود سے تجاوز کرے گا تو یہی وہ لوگ ہیں کہ جو حد سے بڑھ جانے والے ہیں. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی امانتوں کی پاسداری کرنے والے ہیں اور ایفائے عہد کرنے والے ہیں، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی نمازوں کی محافظت کرنے والے ہیں، نگہبانی کرنے والے ہیں، اولئک هم الوارثون، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو حقیقتاً وارث ہوں گے، الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، یہ لوگ وارث ہوں گے اس جنت الفردوس کے کہ جس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اس سے پہلے کہ ان آیات پر باقاعدہ ہم ایک ایک آیت پر غور کریں، کسی بھی مسلمان معاشرے کا جسے ہم اکائی کہتے ہیں وہ ایک فرد ہے. فرد کی سیرت و کردار کیا ہونی چاہیے، اس کے اندر کون سے اعمال ہیں کہ جو نمایاں نظر آنے چاہیے، کن چیزوں سے اسے اعراض کرنا چاہیے، بچنا چاہیے، یہ تمام چیزیں وہ ہیں کہ جس کا تعلق تعمیر سیرت کے ساتھ ہے. اور قرآن حکیم کا یہ مقام وہ ہے کہ جو تعمیر سیرت کی بنیادوں کو فراہم کرتا ہے. اس لیے کہ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ کسی عمارت یا کسی فصیل کی پختگی کا دار و مدار دو چیزوں پر ہوتا ہے، ایک تو وہ اینٹ یا پتھر جو استعمال کیا گیا وہ مضبوط ہو،
वो पुख्ता हो। सिर्फ खाम मिट्टी से तैयार किया हुआ कोई शय या कोई ईंट अगर आप रख देंगे तो जाहिर है कि उसके अंदर वो पुख्तगी नहीं होगी। पूरी तरह पुख्ता हुई हुई जो ईंट होगी वो गोया के बुनियादी इकाई है। इसके साथ ही ऐड कर लीजिए कि इन ईंटों को बाहम जोड़ने वाली जो शय है, जब भी हम इमारत तामीर करते हैं तो उसमें ईंट और सीमेंट, ये दो चीज़ें होती हैं कि जिस पर उसकी पुख्तगी की बुनियाद होती है। लिहाजा दो ईंटों को बाहम जोड़ने वाली शय वो पुख्ता होनी चाहिए, सीमेंट सब्सटेंस जो है वो बेहतरीन होना चाहिए ताकि ये दो ईंटों जब बाहम मिले तो उनके अंदर एक मजबूत जोड़ पैदा हो जाए। यही मामला मुसलमान मुआशरे का है कि मुसलमान मुआशरे की बुनियादी ईंट है फर्द, वो अपनी जगह पुख्ता होना चाहिए और उसके साथ साथ उन दो अफराद के माबैन, जिस तरह दो ईंटों के माबैन जो सीमेंट सब्सटेंस है, इनके दरमियान बाहमी मोहब्बत, एक दूसरे पर एतमाद, एक दूसरे के लिए हमदर्दी का जज्बा, जिसे हम लव बॉन्ड कहते हैं, दूसरी शय वो है कि जिस पर गोया के मुआशरे की जो मजबूती है उसके बुनियाद होगी। तो इन दो चीज़ों के मिलाप से गोया कि एक पुख्ता इमारत या पुख्ता फसील जो है वजूद में आती है। दूसरी बात ये नोट कीजिए कि फर्द से आगे जब हम बढ़ते हैं तो एक मर्द और एक औरत मिलकर गोया के एक खानदान की बुनियाद रख रहे हैं और उसके बाद मुख्तलिफ खानदान मिलकर जो है किसी मुआशरे का वजूद, और मुआशरे के वजूद में भी जिन जिन चीज़ों का शामिल होना लाजिम है, जो उसकी पुख्तगी के लिए ज़रूरी हैं, उसका जिक्र भी आएगा और वो इंशाअल्लाह हम सूरह बनी इसराइल के चौथे और पाँचवें रुकू में पढ़ेंगे और उसके बाद सूरह फुरकान। अब ये तमाम गोया के वो चीज़ें हैं, एक फर्द से आगाज हुआ, फिर एक ख़ानदान वजूद में आया, फिर एक माशरा वजूद में आया और उससे भी आगे बढ़कर एक मिल्ली और सियासी सतह पर जो तालीमात हैं कुरान हकीम की वो इंशाअल्लाह सूरह हुजरात में हमारे सामने आएंगी। इसलिए कि ये बात जो है अपनी जगह हकीकत है कि खाम है जब तक तो है मिट्टी का एक अंबार तू, और पुख्ता हो जाए तो है शमशीर बेजनहार तू। इसलिए कि मिट्टी के गुंगले को अगर आप शीशे पर भी दे मारेंगे तो शीशे का कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन उसी मिट्टी का जो शय आपने बनाई है, जो आपके हाथ में, उसे अगर आप पुख्ता कर लेंगे, उसे भट्टी में डालकर ईंट की शक्ल अगर वो इख्तियार कर लेगा तो अब गोया कि वो इफेक्टिव होगा उस शीशे के लिए। सूरह मुबारक की सूरह मोमिनून की इब्तदाई 11 आयात में आप नोट कीजिए, अव्वल व आखिर जिस शय का जिक्र है वो है नमाज। किसी भी मुसलमान फर्ज की जिंदगी के अंदर जो नुमाया तरीन शय नजर आनी चाहिए वो नमाज का मामला है। फरमाया कद अफलहल मोमिनून, कामयाब हो गए, काम निकाल कर ले गए, फौज व फलाह से हमकिनार हो गए अहले ईमान। या अफलाह युफलिहु का मादा अरबी जुबान में आता है किसी शय को खोदने के लिए, फाड़ने के लिए। लिहाजा अरबी ग्रामर में अलफलाह कहते हैं या फलाह कहते हैं किसान को, इसलिए कि किसान अपने हल की नोक से जो है धरती का सीना चाक करता है और इस तरह गोया कि वो अपने लिए फसल हासिल करता है। तो अब असल में यहाँ जो अफलाह कहा गया, मुफलिहून कौन है? कद अफलाहल मोमिनून, वो लोग के जो कामयाब हो गए। अब आगे अहले ईमान की जो सिफात बयान की गई उसमें सबसे पहली सिफत क्या है? अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, वो लोग के जो अपनी नमाजों के अंदर खुशू व खुजू इख्तियार करने वाले हैं। यहाँ देखिए शुरू में जो जिक्र है वो नमाज के एक बातिनी पहलू का है, इसलिए कि आप हजरात को मालूम है कि हमारे दीन की बुनियाद है जिसे आप मरकजी सुतून कहेंगे वो नमाज है। अलफर्क बैन अलइस्लाम वल कुफ्र अस्सलाह, कुफ्र और इस्लाम के दरमियान जो हद फासिल है वो तो नमाज है, इसलिए कि अल्लाह ताला का वो मुअक्कद हुक्म जिसका जिक्र कुरान में 100 से ज़ायद मरतबा होगा, अकीमुस्सलाह अकीमुस्सलाह, नमाज को कायम रखो नमाज को कायम रखो, गोया के बंदा है मोमिन की इनफरादी ज़िंदगी का गोया के खूंटा जो है वो बुनियादी नमाज है। लिहाजा उस नमाज की जो बातनी रूह है उसका यहाँ जिक्र किया गया। नमाज के ज़ाहिर का ताल्लुक यकीनन इससे है कि इंसान नमाज को कायम करे, इकामत सलात, और उसके साथ साथ ये है कि नमाज को उसके वक्त पर अदा करना, फिर उसके लिए पाक साफ कपड़े आपने पहने हों, कुबला रू आप खड़े हों। अब ये तमाम चीज़ें वो हैं जिसमें रुकू है, सजदा है, इन तमाम चीज़ों का मामला जो है वो नमाज के जाहिर से है, लेकिन जहाँ तक असल शय जो मुराद है वो है नमाज का बातिन, जो कुरान में फरमाया गया अकीमिस सलात लिज़िक्री, नमाज को कायम रखो ताकि मेरी याद, तुम्हारा दिल मेरी याद से बसा रहे। ये जो इंसान के बातिन की वो कैफियत है इस्तिहज़ारुल्लाह फिल क़ल्ब, यह है कि जो असल नमाज से मतलूब है। वल्लज़ीन हुम अनिल लग्व मुरिज़ून, और वो लोग के जो लग्व कामों से एराज करने वाले, लग्व किसे कहते हैं? वो काम के जिसमें आप ना दुनिया का कोई फायदा हासिल कर रहे हैं ना आखिरत का कोई फायदा हासिल कर रहे हैं, गोया के टाइम पास करने के लिए वक्त को गुजारना, टाइम किल करने के लिए वक्त को गुजारना, ऐसे मशागिल के अंदर मुब्तला हो जाना कि सुबह से शाम तक
आप फर्ज कीजिए ताश खेल रहे हैं, शतरंज खेल रहे हैं, किसी और ऐसे काम में कि जिसमें आपको कोई दुनियावी मनफात, कुछ खेल ऐसे होते हैं जो इंसान खेलता है जिससे उसकी सेहत बनती है, लेकिन यह कि वो काम के जिससे ना कोई दुनिया का नफा हासिल हो रहा हो ना आखिरत का नफा हासिल हो रहा हो, सिर्फ वक्त गुजारी के जो मशागिल हैं, अहले ईमान के लिए वो कतन मुनासिब नहीं है। इंशाअल्लाह हमारी गुफ्तगू अभी आगे जारी रहेगी, अभी थोड़े से वक्फे के बाद हम दोबारा हाजिर होते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी वक्फे से पहले जो गुफ्तगू हो रही थी नमाज के जाहिर के एतबार से, नमाज का एक जाहिर और एक बातिन, इस मकाम पर शुरू में नमाज की जो असल रूह है उसको लेकर आए। खुशू व खुजू किसे कहते हैं? अल्लाह ताला के सामने तवाज़ु, आजजी और इंकिसारी इख्तियार करना। वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्वि मुरिज़ून, और वो लोग के जो लग़्व कामों से इराज़ करने वाले, लग़्व किसे कहते हैं? वो काम के जिसमें आप ना दुनिया का कोई फ़ायदा हासिल कर रहे हैं ना आखिरत का कोई फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, गोया कि टाइम पास करने के लिए वक्त को गुजारना, टाइम किल करने के लिए वक्त को गुजारना, ऐसे मशागिल के अंदर मुब्तला हो जाना कि सुबह से शाम तक आप फ़र्ज़ कीजिए ताश खेल रहे हैं, शतरंज खेल रहे हैं, किसी और ऐसे काम में कि जिसमें आपको कोई दुनियावी मनफात, कुछ खेल ऐसे होते हैं जो इंसान खेलता है जिससे उसकी सेहत बनती है, लेकिन यह कि वो काम के जिससे ना कोई दुनिया का नफ़ा हासिल हो रहा हो ना आखिरत का नफ़ा हासिल हो रहा हो, सिर्फ वक्त गुजारी के जो मशागिल हैं, अहले ईमान के लिए वो कतन मुनासिब नहीं है। सूरह फुरकान में भी आएगा वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्व मुरिज़ून, यहाँ फरमाया गया वइज़ा मर्रू बिल लग़्व मर्रू किरामा, वहाँ अल्फाज आएंगे कि जब वो किसी लग़्व बात पर से, लग़्व काम हो रहा है उसके करीब से गुजरते हैं तो वो इंतहाई इज्जत व इकराम के साथ वहाँ से गुजर जाते हैं। तो लग़्व से एराज, ये गोया के बंदा मोमिन की जो बुनियादी सीरत, जिन चीज़ों के ऊपर, जिन उसूलों पर कायम होनी चाहिए, नमाज में खुशू व खुजू इख्तियार करो और लग़्व बातों से एराज करो। वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, और वो लोग जो ज़कात को, यहाँ देखिए अदा करने का लफ्ज़ नहीं आया, फ़ाइलून, ज़कात का अमल करते हैं, ज़कात के फ़ेल पर कारबंद हैं। इसमें बड़ी खूबसूरत मिसाल है, एक माली है कि उसने चंद पौधे वो लगाए हैं कि जिनको वो परवान चढ़ाना चाहता है, लेकिन वो देखता है कि कुछ और पौधे हैं जो उसके इर्द गिर्द पैदा हो चुके हैं, जिसे हम खुदरा किस्म की झाड़ झकाड़ कहेंगे, घास और खुदरा किस्म के पौधे। वो खुरपा अपने हाथ में लेता है और उन तमाम जो इर्द गिर्द जो पौधे निजासतें, गोया कि आप इसे निजासत भी कह सकते हैं, इंसान की अपनी शख्सियत के साथ भी बहुत सी निजासतें लगी हुई हैं, उन निजासतों को निकालना, जैसा कि वो माली उस खुदरा किस्म की झाड़ झकाड़ को दूर करता है ताकि तमाम ज़मीन की कुव्वत नमू जो है उस पौधे के लिए वक्फ़ और पौधा जो है वो परवान चढ़े। यही मामला हमारा है कि हमारा खालिक और मालिक चाहता है कि हमारी रूहानी शख्सियत जो है परवान चढ़े, और उसके रस्ते में जो सबसे बड़ी रुकावटें हैं, जो नफ्स नामी शय मौजूद है, उन निजासतों को निकालना, अब ये वो शय है कि जिसे अमल तस्किया कहते हैं। वल्लज़ीन हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, अगला वस बयान हुआ वो लोग के जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं। फ़र्ज असल में शर्मगाह को कहते हैं, अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर पेट भी रख दिया, गोया कि भूख भी मौजूद है, और भी साथ ही अल्लाह ताला ने शहवत भी रख दी है, उसके लिए कुछ आज़ा भी हैं, लिहाजा उन आज़ा की हिफाजत करना कि अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है उससे आज़ाद होकर या उससे बाहर निकल कर अगर आप उनका इस्तेमाल करेंगे तो गोया कि आप फिर सरकशी कर रहे हैं। आगे अल्फाज आ जाएंगे, फ़ाउलाइका हुमुल आदून, ये लोग हैं कि जो हद से तजावुज़ करने वाले हैं, सरकशी इख्तियार करने वाले हैं। वल्लज़ीन हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, इल्ला अला अज़वाजिहिम अव मा मलकत अयमानुहुम, अल्लाह ताला ने ये जज्बा रखा है तो अल्लाह ताला ने उसके लिए जायज़ निकास का बंदोबस्त भी कर दिया, उसके लिए एक रास्ता मुतय्यन कर दिया। अल्लाह ने जो है वो गोया कि तुम्हारी ही जानों में से, जो तुम्हारी सिन्फ जिन्हें मुअन्नस कहते हैं, वो अल्लाह ताला ने जो बनाई है किस लिए, ताकि तुम्हारे अंदर अल्लाह ताला ने जो शहवत का जज्बा रखा है बकाए नस्ल के लिए, यही एक तरीका है कि जिससे आपकी नस्ल आगे बढ़ रही है। तो ये शय है कि जो गोया कि एग्जेप्ट कर दी गई, अल्लाह ने वो जज्बा रखा उसके लिए जायज़ रास्ता भी मुतय्यन कर दिया। वो रास्ता क्या है? इल्ला अला अज़वाजिहिम अव मा मलकत अयमानुहुम, हाँ सिवाय अपनी बीवियों के, इसलिए कि अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त है। उस जज्बे की तस्कीन तुम कर सकते हो, जो ज़ब्त शहवत कहते हैं वो कंट्रोल करना अपने सेक्स को, वो बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके लिए एक जायज़ रास्ता जो मुतय्यन कर दिया गया, तुम्हारी बीवियाँ हैं, अव मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, या तुम्हारी बांदियाँ, उस वक्त इसलिए कि जब ये कुरान हकीम नाजिल हो रहा था तो उस वक्त एक पूरा इदारा मौजूद था गुलामों और बांदियों का, और उस मामले में उस वक्त तक के अहकाम ये थे कि अगर किसी की बांदी है तो वो उससे भी तमत्तो कर सकता है, लिहाजा फरमाया गया अव मा मलकत अयमानुहुम सिवाय अपनी बांदियों के, फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, इसलिए कि इस मामले में उन पर कोई मलामत नहीं है। फ़मन इब्तगा वरा अज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल आदून,
लेकिन जो शख्स भी इससे आगे बढ़कर गोया कि बगावत इख्तियार करता है, सरकशी इख्तियार करता है, अल्लाह के हुक्म को पामाल करता है, फउलाएकहुम अलआदून, तो यही वो लोग हैं कि जो हद से गुजरने वाले हैं। तो जैसा कि मैंने अर्ज किया था कि बुनियादी एक इकाई बनता है हर फर्द, हर फर्द के अंदर जो उसकी तामीर सीरत है उसकी बुनियाद किन किन चीजों पर होनी चाहिए, उसमें नमाज है सबसे पहली छह, उसके बाद हर लग़ बात से एराज करना, सिर्फ ये कि इसलिए कि आपको मालूम है कि इंसान के पास सबसे बड़ा सरमाया उसके वक्त है, एक दो घंटे अगर उसने किसी ऐसे फजूल काम में लगा लिए गोया कि उसने अपनी ज़िंदगी का जो भी स्पैन अल्लाह ताला ने मुतय्यन किया था उसमें से एक हिस्सा जो अल्लाह की नाफरमानी में बसर किया, वही हिस्सा अगर अल्लाह ताला के नेक बंदों की मैयत इख्तियार की होती, कुरान हकीम की तिलावत की होती, उसको समझने की कोशिश की होती, किसी नेक काम के अंदर इंसान जो है आगे से आगे बढ़ने की उसके अंदर अज़्म और इरादा हो, तो वही वो वक्त है कि जो उसने के लिए असल सरमाया बन जाएगा। उसके बाद सेक्स डिसिप्लिन का जिक्र किया गया, वल्लज़ीनहुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून इल्ला अला अज़्वाजिहिम अव मा मलकत अयमानुहुम फइन्नहुम गैरु मलूमीन फमन इब्तगा वरा ज़ालिक फउलाएकहुमुल आदून वल्लज़ीनहुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊन, और वो लोग के जो अपनी अमानतों की रियायत करने वाले हैं, अपने अहदों की पासदारी करने वाले हैं। ये बुनियादी वस्फ वो हैं कि जो बैनुल इंसानी जो मामलात होते हैं इंसानों के माबैन, उसके अंदर की रोल इन दो चीज़ों का है। इमानत, इमानत का सिर्फ तसव्वुर कोई माली चीज़ के बारे में अमीन होना नहीं है, बल्कि वक्त भी अमानत है। इस हवाले से ये गोया कि अमानत है, कोई शख्स अगर तय करता है कि मुझे 6-8 घंटे जो है फला काम करने हैं, और अगर वो उसमें चोरी कर रहा है जिसे वक्त की चोरी कहते हैं, तो गोया कि उस मामले में वो अमीन नहीं है। तो वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊन, और वो हदीस मैंने पहले भी आपको सुनाई थी, अल्लाह करे कि हमारे कल्ब व ज़हन के अंदर वो अहादीस के वो अल्फाज जो हैं वो गंदा हो जाएँ। قَلَّمَا خَطَبَنَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِلَّا قَالَ لَا إِيمَانَ لِمَنْ لَا أَمَانَةَ لَهُ, बहुत शाद ऐसा हुआ कि हुज़ूर ने खुतबा इरशाद फरमाया और उसमें यह ना कहा हो कि उस शख्स का कोई ईमान नहीं जिसमें ईमानदारी का वस नहीं। और अगला जो हिस्सा है इस हदीस का, वला दीन लिमन ला अहद लह, और उस शख्स का कोई दीन नहीं है कि जिसके अंदर अहद की पासदारी ना हो। अब ये वो चीज़ें हैं कि जो गोया के इंसान की सीरत व किरदार के अंदर बुनियादी शय है। कोई शख्स है बड़ा आबिद है, जाहिद है, मुत्तकी है, तहज्जुद गुजार भी है, लेकिन अगर ये बुनियादी औसाफ़ जो कुरान मुतय्यन कर रहा है सूरह मोमिनून की इब्तदाई 11 आयात के अंदर, अगर ये उसके अंदर मौजूद नहीं है, तो मालूम हुआ कि उसकी सीरत व किरदार के अंदर एक खामपन मौजूद है, वो पुख्तगी मौजूद नहीं, उसकी सीरत की जो बुनियाद है वो सही नहीं है। वल्लज़ीनहुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊन, वो लोग के जो अपनी अमानतों और अपने अहद की पासदारी करने वाले हैं। वल्लज़ीनहुम अला सलावातिहिम युहाफिज़ून, और वो लोग जो अपने नमाजों की मुहाफ़ज़त करने वाले। मैंने बिल्कुल आगाज़ में जैसा कि अर्ज़ किया था कि नमाज की ये दो डायमेंशन हमने ज़हन में रखी है, नमाजों के अंदर खुशू व खुजू इख्तियार करना, एक हाज़िरी की कैफियत, एक हुज़ूरी की कैफियत का पैदा होना। इसलिए को कुरान हकीम में जो फरमाया गया कि नमाज तो वो शय है कि जो हर फोश काम से, हर बेहयाई के काम से और मुनकरात से, गुनाहों से रोकने वाली है। इन सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर वल बग़्य, और सरकशी और उद्वान वाले जो काम है अल्लाह ताला की नाफरमानी उससे रोकने वाली है। मालूम हुआ कि अगर इंसान नमाज भी पढ़ रहा हो और उसके साथ गुनाहों में भी मुलव्विस हो, हराम व हलाल की तमीज़ का जो पैमाना है वो भी अपनी निगाहों से उठा दिया हो, तो उसके मानी क्या है कि उसकी नमाज हकीकी नमाज नहीं। मैं माना कि नमाज के अंदर जो हुजूरी की कैफियत, और वो कैफियत होनी चाहिए जिसे हुजूर ने फरमाया था कि मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है, लेकिन उसके साथ साथ उसका जो दूसरा पहलू है मुहाफ़िज़त, नमाज का ये खूंटा जो है इंसान की 24 घंटे की ज़िंदगी में, इसलिए कि आपको मालूम है 24 घंटे में तकरीबन 10-12 घंटे तो इंसान के इस्तराहत में गुजर जाते हैं। सर्दियों में जब रातें तवील होती हैं तो इशा के बाद से लेकर फजर तक आपको बहुत सहूलत के साथ जो है 10-11 घंटे मिल जाते हैं। बकिया जो दौरानिया है वो जिस तरह नमाज के खूंटे के साथ बंधा हुआ है, जैसे ही सुबह आँख खुली हाजिर हो जाओ अपने रब के हुजूर, फजर की नमाज है। हाँ, फजर से लेकर जोहर तक का एक तवील दौरानिया दे दिया गया तुम्हें तुम्हारी माश इख्तियार करने के एतबार, ताकि ये 6-7 घंटे तुम्हें ऐसे मिल जाएं कि जिसमें तुम अपनी किफालत कर सको, अपने जो भी डिपेंडेंट्स हैं, बीवी हैं, बच्चे हैं, इसलिए कि हुज़ूर ने फरमाया वली जसद का अलई का हक़ वली ज़ौजी का अलई का हक़, तुम्हारी बीवी का भी तुम्हारे ऊपर हक है, तुम्हारी औलाद का भी तुम्हारे ऊपर हक है, तुम्हारे जिस्म का भी तुम्हारे ऊपर हक है। उसके लिए एक दौरानिया अल्लाह ने मुतय्यन कर दिया है फजर से लेकर जोहर तक। हाँ, जोहर और असर के दरमियान का वक्त भी तुम अवेल कर सकते हो, असर और मगरिब के दरमियान का वक्त भी अवेल कर सकते हो, लेकिन जो भी जरिया माश है उसके अंदर नमाज जो है खूंटे की तरह मौजूद है।
گویا کہ ہر چار گھنٹے کے بعد، چار پانچ چھ گھنٹے کے بعد، فجر اور ظہر کے درمیان تو چلیے پھر بھی دورانیہ ہے تقریباً چھ سات گھنٹے کا، لیکن ظہر کے بعد عصر، عصر کے بعد مغرب، مغرب کے بعد عشاء، یہ تمام نمازیں تو ہیں جو گویا کہ یکی بعد دیگرے آ رہی ہیں. اب یہاں اس کی طرف اشارہ کیا گیا، کسی بندہ مومن کی انفرادی زندگی میں نمایاں ترین شے جو ہے نماز کا کھونٹا گڑا ہونا چاہیے. اور یہاں بھی ہمارے ذہنوں میں عام طور پر یہ غلط فہمی رہتی ہے نماز ادا کرنی جائے، وقت پر ہو یا نہ ہو، کسی مصروفیت میں ہے چلیے ظہر عصر اکٹھی پڑھ لیں گے، اور جب مغرب کا وقت بالکل قریب آیا تو ظہر اور عصر اکٹھی مغرب کے قریب پڑھ لی، پھر مغرب اور عشاء اکٹھی کر لی، یہ نہیں. بلکہ نماز جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ ہم نے نماز کو اس کے وقت کے اوپر فرض کیا ہے، لہذا وقت اگر نکل گیا تو نماز پھر قضا ہو گئی. وہ جو بنیادی ایک پختہ سیرت ہونی چاہیے اس کا تقاضا کیا ہے کہ نماز کے کھونٹے کو انٹیکٹ رکھو، اور بالکل اسی طرح جو اللہ تعالیٰ نے نظام دیا ہے اس کی اقامت صلاۃ والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی نمازوں کی محافظت کرنے والے ہیں، اولئک هم الوارثون، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو وارث ہوں گے، جنہیں وراثت میں کیا شے ملے گی، جو وارث ہوں گے کس شے کے، الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، انہیں وراثت میں وہ جنت الفردوس ملے گی جس سے اعلیٰ مقام کا کوئی بندہ مومن تصور نہیں کر سکتا، جس کی نعمتوں کے بارے میں حضور نے فرمایا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بصر، نہ کسی انسان کی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی کے قلب و ذہن پر اس کا کوئی ادراک ہوا، وہ جنت ہے کہ جو گویا کہ انہیں وراثت میں ملے گی، جس کے وارث وہ ہوں گے، ہم فیہا خالدون، اور وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش کے لیے. اللہ تعالی ہمارے اندر ان بنیادی ہماری سیرت و کردار کے اوصاف کو پیدا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.